देश के सैनिकों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। सीमा पर तैनात एक सैनिक रात में पहरा दे रहा था। झाड़ियों में उसे एक घायल उल्लू मिला। सैनिक ने उसे पानी पिलाया और सुरक्षित जगह बैठा दिया। कुछ दिनों बाद घना अंधेरा छाया। वही उल्लू जोर से आवाज करने लगा। सैनिक सतर्क हुआ और अलार्म बजाया। दुश्मन का हमला टल गया। उल्लू चुपचाप उड़ गया। प्रकृति भी एहसान नहीं भूलती।